नमस्कार जय जगन्नाथ आउ गोटे मिनी ब्लॉग को आपण मानक स्वागत जनाऊँ। तो सका उठिकी मु बंधुक आसती जेहेतु तृतीय थर नई रे पानी आसी तो बड़ी पानी मुझे देखापी आसती देखो नई रे पूरा भरा भरी पानी अच्छी तापर ये मुझे कुकुर सहित खेलिकी घर को आसला दादा ये बाड़ बोझुले मुझे देखला बेलू आम गचर 3टा साप झुलुचन ये रंग बुढ़ी चली जाइए ना कौन कहनी तापर मुझे बाबा आनी तरकारी आ पूरी खाईदे बाहरी जाइली समय बर्बाद करने भावुन जीवन में तो किसी करें खाओ पिओ समय बर्बाद कर आ छड़ा कौन अच्छी तापर ये आसिक देखला बंधर लोक गुड़ा के हंतसंत रही पाल बांधिकी तो देखु तृतीय थर पर पुणी बन्या पुणी समस्त घरे पानी आम आसलु जो घाई होता से आसलु केते सारा लोक अच्छा केते जोर पानी चलती देखो बहुत जोर पानी चलती पूरा गाँ जलमग्न बहुत